जोर से। राजा मेवाड़ के प्रताप महाराणा उनके माथे पर सोने के मुकुट सा लड़ा था युद्ध। अरे हल्दी की गाठी में वीर पर पार्टी में मेवाड़ की माटी में बहुत सारा था युद्ध। तुझे युद्ध घोड़े पर बैठ लड़े शेर अन्य युद्ध वहाँ शेर पर सवार बाबा शेर ने लड़ा था युद्ध। वहाँ शेर पर सवार बाबा शेर ने लड़ा था युद्ध। भारत की माटी का बंधन अनेक बार चंदन समान इसे मस्तक लगाता हूँ। वीर राजपूतों की वसुंधरा ये वीर भूमि रंगीले राजस्थान को मस्तक झुकाता हूँ। चेतक के सवार महाराणा प्रताप उन्हें श्रद्धा की शौर्य शब्द समिधा चढ़ाता हूँ। तालियों की गूंज से हौसला बढ़ा दो आप, चेतक की टापों की गूंज सुनाता हूँ। पानी है बनास का इस पानी से तुम तन मन धो लो। इस बहादुरी की धरती में तुम पौरुष की फसलें बोलो। तुम वीर पुत्र हो वीरों के, वीरों जैसे निर्भय डोलो। सिर्फ एक धर्म है देशभक्ति, तुम इसके अन्यायी हो लो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। जो सूरज के आगे चलता वो कुसत का हवैया था, जो नाव डूबती जाती थी वो उसका प्रबल खेवैया था। उस उंडार नाहर ने मातृभूमि का पूरा कर्ज उतारा था। राणा प्रताप मेवाड़ गगन पर चमका एक सितारा था। ये उदय सिंह राणा का सुत बचपन से अभिमानी था। आकाशी विद्युत सा चंचल ये चक्रवात तूफानी था। जो जन्म लिया अंजनी कोख से वीर वृति हनुमंता ने, वैसे ही सिंह जना था ये सिपाही जी जयवंता ने। नेत्रों में प्रबल अंजन था, माथे पर सूर चमकता था। अंतस की आभा से मानो पूरा ही पिंड दमकता था। जो बाल खासकर भोर प्रहर से प्रचलित बढ़ता जाता है, वैसे वैसे मेवाड़ राज्य का सूरज चढ़ता जाता है। जैसे जैसे भुजदंडों की मछलियां अकड़ती जाती थी, वैसे वैसे मेवाड़ राज्य की चिंता बढ़ती जाती थी। घर में थी फूटन और मुगल के रोज आक्रमण होते थे चंद विभीषण जो खुद ही गद्दारी का विष होते थे। ये एक समय की साजिश थी, ये एक काल की साजिश थी। इस साजिश के साक्षी बोलो, राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। हल्दी घाटी के युद्ध का एक दृश्य सामने। अगर आपको कहीं लग जाए कि वो तलवारें चमक रही है और छुरियां झंडे में आवाज कर रही है, तो नागौर के इस छोटे से बेटे को इसलिए भी आशीर्वाद देना कि मेरे अंकल अजय अंजाम जी की कविता लिख करके मैं आपकी सेवा में प्रस्तुत हूँ, तब निवेदित करता हूँ। मुगलों के राजा अकबर ने षड्यंत्र रचा आघाती था, लेकिन प्रताप का तेवर भी तेजाबी था, प्रतिघाती था। अकबर ने राजा मान सिंह को सेनापति बनवाया था, राजपूती सेना के विरुद्ध राजपूतों को भड़काया था। रणक्षेत्र बनी हल्दी घाटी जब रंग क्षेत्र में हरी हुई, उसके विरुद्ध थी राणा की बलिदानी सेना खड़ी हुई। इस बीच युद्ध के शंख बजे, अब आनंद लेना। इस बीच युद्ध के शंख बजे, ढोल बजे, मृदंग बजे, घड़ियाल बजे, घन घन घन, ये चारों युद्धाजंग बजे। जो बजी थी एक तलवार बजी, मुखदर पक्षी तलवार बजे, तो बंदूकों की सेनाई संग, तोपों के मुखर सितार बजे, दो धारी बाजी घन घन, छुरा झंझन छाप बजी, झंझन झंझाप जय चंद्रहार, दुश्मन की गर्दन नाक बजी, धनुषों की डोरी धन धन, और तीर बोलते सन सन, घोड़े की घंटी टन टन, हाथी का घंटा घन घन। अरे सिर कट कर गिर जाते थे, पर लोथे ही अड़ती रहती थी, और कहीं विलक धड़ से होकर बस बाजू लड़ती रहती थी। अरे जिसको भगोड़ देता चेतक, उसका पखदर कट जाता था। जिसको भाला घुस जाता था, गुब्बारे सब फट जाता था। वो नीले घोड़े का सवार तूफान दिखाई देता था। जिस ओर निकल जाता चेतक, शमशान दिखाई देता था। उस नीले घोड़े का कौतुक देखो, अपनी आंखें खोलो। राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। भैरव बन गया त्रिशूल, दो धारी चंडा बन बैठी, फिर रक्त बीज बन गए मुगल, पर्ची चामुंडा बन बैठी। वैरी को तक्षक थे प्रताप, ठुंकार बन गया था चेतक। थी सूखी घास मुगल सेना, अंगार बन गया था चेतक। वैरी के सर पर था चेतक,
हाथी के ऊपर था चेतक, छाती के भीतर था चेतक, आंखों के आगे था चेतक, थल में चेतक जल में चेतक, थल में चेतक बल में चेतक, लहू की नदियां बहती थी, नदियां की कलकल में चेतक, चेतक चलता अंगारों में, वाणी पर चेतक डोल रहा, चेतक घुस गया विचारों में, राणा पर होता वार अगर तो तुरंत झुकाई देता था, यदि यहाँ डूब जाता चेतक तो वहाँ दिखाई देता था, मेवाड़ विजय के रास्ते में खुद का तन रोड़ा बना दिया, चेतक योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। अरे मुगलों की अभिमानी घुड़की